ओम श्री गणेशाय नमः। ग्रह भेषज जल पवन पट, पाई कुजोग सुजोग, होहि कुबस्तु सुबस्तु जग, लखहि सुलक्षण लोग। अर्थात ग्रह, औषधि, जल, वायु और वस्त्र, ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ बन जाते हैं। चतुर्थ एवं विचारशील पुरुष इस बात को जान पाते हैं। सम प्रकाश तम पाक दुहूं, नाम भेद विधि कीन, शशि शोषक पोषक समुझी, जग जस अपजस दीन। महीने के दोनों पखवाड़े उजियाला और अंधेरा समान ही करते हैं। अर्थात महीने के दोनों पखवाड़ों में उजियाला और अंधेरा समान 15-15 दिन तक रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भी भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया है। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला और दूसरे को उसका घटाने वाला समझकर जगत ने एक को सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया है। जड़ चेतन जग जीव जत, सकल राममय जानी, बंदऊ सबके पद कमल, सदा जोरी जुग पानी। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं, सबको राममय जानकर मैं उन सब के चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूं। देव दनुज नर नाग खग, प्रेत पितर गंधर्व, बंदऊ किन्नर रजनीचर, कृपा करऊ अब सर्व। देवता, दैत्य, मनुष्य, नाग, पक्षी, प्रेत, पितर, गंधर्व, किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूं। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,000 जाति जीव जल थल नभवासी, सिय राम मैया सब जग जानी, करऊं प्रणाम जोरे जोग पानी। राम सिया राम जय जय राम। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के अर्थात स्वेदज, अंडज, उद्भिज, जरायुज जीव जल, पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए इस सारे जगत को सीताराममय जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूं। जानी कृपा कर किंकर माहू, सब मिल कर हो छाड़ी छल छोहू, निज बुद्धि बल भरोस मोहि नाही,
ताते विनय करऊं सब पाही। राम सिया राम सिया राम जय जय राम। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूं। करन चहूं रघुपति गुण गाहा, लघुपति मोरे चरित अवगाहा। सूजन एक अंग उपाऊ, मन मति रंग मनोरथ राऊ। राम सिया राम जय जय राम। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूं, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेश मात्र भी उपाय नहीं सूझता है। मेरे मन और बुद्धि कंगाल है, किंतु मनोरथ राजा है। मति अति नीच ऊंची रुचि आछी, चाहिए अमिया जग जुरई न छाछी। छमी है ही सज्जन मोरी डिठाई, सुनी है ही बाल बचन मन लाई। राम सिया राम जय जय राम। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, परंतु जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं है। सज्जन लोग मेरी डिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल वचनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जो बालक कह तो तेरी बाता, सुनहि मुदित मन पितु अरु माता। हंसी हही कूर कुटिल कुविचारी, जय पर दूषण भूषण बारी। राम सिया राम जय जय राम। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप में धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं, वो मुझ पर अवश्य हंसेंगे। निज निज कबित के ही लागनी का, ओ सरस हो अथवा अति फीका। जे पर बनीति
सुनत हर शाही, तेवर पुरुष बहुत जगनाही। राम सिया राम जय जय राम। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसे अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरे की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत ही थोड़े मिलते हैं। जग बहु नर सर सरी समबाई, जे निजवाड़ी बड़ही जल पाई। सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देखी पूर्विदु बाढ़ई जोई। राम सिया राम जय जय राम। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक है, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से अर्थात अपनी ही उन्नति से बढ़ते हैं और हर्षित होते हैं। समुद्र सा तो कोई विरला एक ही होता है, अर्थात समुद्र के समान सज्जन तो कोई विरला ही होता है, जो पूर्णिमा की रात्रि को चंद्रमा के बढ़ते हुए आकार को देखकर उमड़ उठता है। भाग छोट अभिलाषु बड़, करऊं एक विश्वास, पहही सुख सुनी सुजन सब, खल हरि है उपहास। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पाएंगे और दुष्ट मेरी हंसी उड़ाएंगे। खल परिहास होइत मोरा, काक कहीं कल कंठ कठोरा, हंस ही बक दादुर चातक ही, हंस ही मलिन खल बिमल बतक ही। जय रघुनंदन जय सिया राम, जय रघुनंदन जय सिया राम। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कौवे तो कठोर ही कहा करते हैं, जैसे बगुले हंस को और मेंढक पपियों को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। कबित रसिक न राम पद नेहू, तिन कह सुखद हास हरस एहू। भाषा बनिति बोरी मति मोरी, हंसी हंसी बेजोग हंसे नहीं खोरी। जय रघुनंदन जय सिया राम, जय रघुनंदन जय सिया राम। जो न तो कविता के रसिक हैं और न जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्य रस का काम करेगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने के योग्य ही है, हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं लगता। प्रभु पद प्रीति न सामुझिनी की, तिन्हि कथा सुनी लागी फीकी। हरि हर पद रति मति न कुतर की,
तिन कहूँ मधुर कथा रघुबर की। प्रभु पद प्रीति न समुझीनी की, तिनहि कथा सुनी लागी फीकी। हरिहर पद रतिमति न कुतर की, तिन कहूँ मधुर कथा रघुबर की। जय रघुनंदन जय सिया राम, जय रघुनंदन जय सिया राम। जिन्हें न तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और न अच्छी समझ ही है, उनको यह कथा सुनने में फीकी ही लगेगी। जिनकी श्री हरि अर्थात भगवान विष्णु और श्री हर अथवा भगवान शिव के चरणों में प्रीति है और जिनकी बुद्धि कुतर्क करने वाली नहीं है, जो श्री हरि और हर में भेद या ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते, उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा मीठी लगेगी। राम भगति भूषित जिय जानी, सुनी है ही सुजन सराही सुबानी। कभी न हो नहीं बचन प्रवीणु, सकल कला सब विद्याहीनु। जय रघुनंदन जय सिया राम, जय रघुनंदन जय सिया राम। सज्जनगण, इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं न तो कवि हूं, न वाक्य रचना में ही कुशल हूं, मैं तो सब कलाओं में तथा सब विद्याओं से रहित हूं। आखर अर्थ अलंकृति नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव वेद रस वेद अपारा, कबित दोष गुण विविध प्रकारा। जय रघुनंदन जय सिया राम, जय रघुनंदन जय सिया राम। नाना प्रकार के अक्षर, अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना, भावों और रसों के अपार भेद हैं और कविता के भांति भांति के गुण दोष होते हैं। कवित विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहूँ लिखी कागद कोरे। इनमें से काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझे नहीं है। यह मैं कोरे कागज पर लिखकर अर्थात शपथ पूर्वक सत्य सत्य कहता हूं। बनीति मोरी सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक। सो विचारी सुनी हही, सुमति जिनके विमल विवेक। मेरी रचना एक गुण से रहित है, अर्थात मेरी रचना सब गुणों से रहित है। इसमें सब जगत प्रसिद्ध एक गुण है, उसे विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष जिनके निर्मल ज्ञान है इसको अवश्य सुनेंगे। एहि में है रघुपति नाम उदारा, अति पावन प्राण श्रुति सारा। मंगल भवन अमंगल हारी, उमा सहित जेहि जपत पुरारी। अर्थात इसमें रघुनाथ जी का उदार नाम है जो अत्यंत पवित्र है, वेद पुराणों का सार है, कल्याण का भवन है और अमंगलों का हरने वाला है, जिसे पार्वती जी सहित भगवान शिव जी सदा जपते रहते हैं। बनीति विचित्र सुख विकृत जो, राम नाम बिनु सोहन सो।
विदु बदनी सब बाती सवारी, सोहन बसन बिनावर नारी। जो अच्छे कवि के द्वारा रची हुई बड़ी अनूठी कविता है, वह भी राम नाम के बिना शोभा नहीं पाती है। जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सुंदर स्त्री सब प्रकार से सुसज्जित होने पर भी वस्त्र के बिना शोभा नहीं देती है। सब गुण रहित कुकविकृत वाणी, राम नाम जस अंकित जानी। सादर कहि सुनहि बुधताही, मधुकर सरिस संत गुण ग्राही। इसके विपरीत कुकवि की रची हुई सब गुणों से रहित कविता को भी राम के नाम एवं यश से अंकित जानकर बुद्धिमान लोग आदर पूर्वक कहते और सुनते हैं, क्योंकि संतजन भंवरे की भांति गुण ही को ग्रहण करने वाले होते हैं। यद्यपि कवित रस एक नाही, राम प्रताप प्रगट एहि माही। सोई बरस मोरे मन आवा, केहि न सुसंग बड़पनु पावा। यद्यपि मेरी इस रचना में कविता का एक भी रस नहीं है, तथापि इसमें श्री राम जी का प्रताप प्रकट है। मेरे मन में यह एक भरोसा है, भले संग से भला किसने बड़प्पन नहीं पाया है। धूम उतजई सहज करु आई, अगरु प्रसंग सुगंध बसाई। बनीति बदेश वस्तु बलि बैरनी, राम कथा जग मंगल करनी। दुआ भी अगर के संग से सुगंधित होकर अपने स्वाभाविक कड़वेपन को छोड़ देता है। मेरी कविता अवश्य भद्दी है, परंतु इसमें जगत का कल्याण करने वाली राम कथा रूपी उत्तम वस्तु का वर्णन किया गया है, इससे यह भी अच्छी ही समझी जाएगी। मंगल करनी कलिमल हरनी, तुलसी कथा रघुनाथ की। गति कूर कविता सरित की जो सरित पावन पाथ की। प्रभु सुजस संगति बनीति भली, हो इहि सुजन मन भावनी। भव अंग भूति मसान की, सुमिरत सुहावनी पावनी। अर्थात तुलसीदास जी कहते हैं कि श्री रघुनाथ जी की कथा कल्याण करने वाली और कलयुग के पापों को हरने वाली है। मेरी इस भद्दी कविता रूपी नदी की चाल पवित्र जल वाली नदी अर्थात गंगा जी की चाल की भांति टेढ़ी ही है। प्रभु श्री राम जी के सुंदर यश के संग से यह कविता सुंदर तथा सज्जनों के मन को भाने वाली हो जाएगी। जैसे शमशान की अपवित्र राख भी श्री महादेव जी के अंग के संग से सुहावनी लगती है और स्मरण करते ही पवित्र करने वाली हो जाती है। जय श्री राम।